हाय फ्रेंड्स, अमित आहूजा विद अ न्यू वीडियो एंड ये आज का जो वीडियो है अगेन इट्स अ कंटिन्यूएशन ऑफ डीजल। जो हमने पिछली बार जो किया था, हमने स्पेसिफिक ग्रेविटी ली थी, हमने कंटामिनेंट्स लिए थे विद दैट केमिकल जो डाला था कि भाई अगर वो चेन ऑफ हाइड्रोकार्बन्स नहीं है तो वो घुल जाएगा। नाउ आज का जो वीडियो है वो बेसिकली एक तो जो मैंने वीडियो शूट किया था, ये हमारे एक शख्स हैं श्री अब्दुल रहमान साहब। ये एक्चुअली मैं रहमान साहब आपका बहुत ही शुक्रगुजार हूँ जो आपने इतना बेहतरीन जो कमेंट है वो डाला है, विच इज़ लाइक आपने मेरे को साफ आपने कहा कि सर यू वर रॉन्ग सेइंग दैट द डेटा कैन बी यूज्ड आफ्टर सुपर इम्पोजिंग देम एज स्कैन टूल रिपोर्ट्स डेटा ओवर फ्रेम नॉट टाइम। आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं, बिल्कुल सही कहा आपने। और एंड यू डिड नॉट एक्सप्लेन वे फॉर्म एज टू वाई देयर वेयर द 3 इंजेक्शन पायलट मेन प्री। बात ये है जो इंजेक्शन है, बिल्कुल सही फरमाया आपने कि ये, और मैंने आपको जवाब भी दिया, बट अनफॉर्चुनेटली मैं इतना बड़ा कमेंट नहीं लिख सकता था। बट अ ग्रेट क्वेश्चन एंड थैंक यू वेरी मच। और ये वीडियो टोटली आप ही के लिए डेडिकेटेड है कि ऑफ कोर्स डीजल के ऊपर आएंगे, पर पहले आपका मतलब इतने जब अच्छे सवाल आते हैं तो यू फील मोटिवेटेड यार, बहुत ही बढ़िया है एज कम्पेयर टू ये उलूल चुलूल ये बंदर मदारी जो चलते रहते हैं। आप जैसे शख्स यू रियली कीप मी गोइंग, थैंक यू सो मच। बात यह है सर, सबसे बड़ी बात स्कैन टूल का, ये मैंने इंजीनियर से पता किया। मैंने कई इंजीनियर से बात की जिन्होंने ये स्कैन टूल बनाते हैं एंड ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, कि मैंने कहा आप जो ये, क्योंकि जो टेस्ट बेंच पे हम देखते हैं और जो गाड़ी में देखते हैं एंड दी काइंड ऑफ फ्रीक्वेंसीज जो इन्वॉल्व हैं, एंड यू राइट ऑसिलो में वी आर रीडिंग वोल्टेज ओवर टाइम, राइट। और यहाँ पे जो स्कैन डेटा है वी आर रीडिंग स्टार्ट ऑफ फ्रेम, एंड ऑफ फ्रेम्स एंड एवरीथिंग, यू राइट, एब्सोल्युटली करेक्ट। बात ये है कि ये डेटा कहाँ से लाते हो आप? मैंने इनसे ये सवाल मेरा था कि ये डेटा आप दिस डेटा जो आप दिखा रहे हो कि डिविएशन है, इतना है, व्हाटएवर। सो बेसिकली कोई बहुत ज़्यादा मेरे को उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया, बिकॉज सॉफ्टवेयर इंजीनियर आई डोंट नो क्या है क्या नहीं है। बट ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम हुआ ये है कि जहाँ तक जितना पढ़ने के बाद या व्हाटएवर मैं डिड्यूस कर पा रहा हूँ, मे बी आई एम रॉन्ग, ये जो डेटा है ये आई थिंक इट इज टेकिंग इनटू कंसिडरेशन जो क्रैंक रोटेशन है जब इंजेक्शन होती है, वो जो रिलेटिव प्रेशर ड्रॉप होता है इन दैट माइक्रो सेकेंड में जो आपका रेल प्रेशर का ड्रॉप होता है, कंबाइंड विद जिस स्पीड पे क्रैंकशाफ्ट रोटेट करती है, टेकिंग इनटू कंसिडरेशन कि कितनी वोल्टेज है, या ऑब्वियसली वोल्टेज तो करंट का कैरियर है, व्हाट इज दी करंट दैट इज कंज्यूम्ड, इस सारी चीज का वो मेरे ख्याल से एक डेटा इंटरप्रिटेशन करके एक वेव फॉर्म बनता है इन दी स्कैन टूल। और उसमें मैंने उस दिन भी ये जिक्र किया था साहब कि स्कैन टूल में जो हम वी आर लुकिंग एट दोज दीज माइक्रो सेकेंड्स के या इतने फास्ट इंजेक्शंस के जो हम वेव फॉर्म देखते हैं, वो एक इंटरप्रिटेशन है ओवर अ पीरियड ऑफ टाइम, राइट। और उसमें सिर्फ और सिर्फ यही मेरे ख्याल से पता कर सकते हैं हम कि जो लेट्स से 4 इंजेक्टर हैं, 3 इंजेक्टर वो एक ही तरीके से बिहेव कर रहे हैं, और चौथा इंजेक्टर जो है वो मे बी इट इज गोइंग आउट, इतना ही हम लोग ले सकते हैं। बिलीव यू मी, इसके अलावा कुछ नहीं है। बाकी ये है कि जैसे हम मर्सिडीज में वी वर डूइंग द 0 पॉइंट कैलिब्रेशन, तो उसमें वो जो इनका जो डेडिकेटेड स्कैन टूल है स्टार, वो ही कर पाया, एंड उसने ही ये बताया कि जी आपकी जो इंजेक्शन क्वांटिटी इज नॉट लर्न। सो वेरी कॉम्प्लिकेटेड सब्जेक्ट, मैं इसके बारे में ज़्यादा कमेंट नहीं कर सकता हूँ, लेकिन जितना मेरे जहन में मतलब समझ में है उतना मैं बता रहा हूँ।
एंड द सेकेंड थिंग इज, आपने बिल्कुल पॉइंट आउट किया, इंजेक्शंस में पायलट है, प्री है, मेन है और पोस्ट है, और नो स्कैन टूल एट एनी गिवन पॉइंट ऑफ टाइम हमें ये पॉइंट आउट करेगा, अनफॉर्चुनेटली। नो कोई भी मल्टीमीटर हमें पॉइंट आउट नहीं करेगा, अनफॉर्चुनेटली। हमें ऑसिलो पे ही डिपेंड करना पड़ेगा, एंड ऑसिलो में यस डेफिनेटली। अब हम बात आपकी बिल्कुल ठीक है, ऑसिलो में आपने कहा कि साहब आपने एटेन्यूएटर नहीं यूज़ किया, बिल्कुल सही फरमाया आपने जनाब। एटेन्यूएटर जब हम यूज़ करते हैं, जैसे मेरे पास जो मैक्सी स्कोप है 408, उसमें क्लियरली लिखा हुआ है कि मैक्सिमम वो वोल्टेज जो स्टैंड करेगा वो 100 वोल्ट्स है, राइट। एंड अगर मेरे को एनीथिंग विच इज बियॉन्ड, अगर मेरे को इस पे करना होता, वोल्टेज उसका नापना होता, तो मुझे एटेन्यूएटर लगाना पड़ता, क्योंकि वो उसके स्केल से बाहर है, मेरा स्कोप डैमेज हो जाएगा। ये जी स्कैन एक ऐसा टूल है, इसके अंदर एक तो एटेन्यूएटर है ही नहीं, इसके अंदर 400 वोल्ट जो है वो मैक्सिमम है, उसके बाद का क्या होगा आई हैव नो आइडिया, ना मेरे को, मैंने कभी यूज़ किया है। अगर मेरे को इससे ऊपर के स्केल्स पे जाना होगा तो आई एम हैप्पियर यूजिंग, प्रॉब्ली अभी मेरे पास पीको नहीं है, वेरी शॉर्टली मैं डिसाइड कर रहा हूँ कि डाइटेक्स का लूँ या पीको का लूँ, लेट्स सी, प्राइस डिफरेंस बहुत है, कॉस्ट अ लॉट ऑफ मनी, बट थैंक यू सो मच। मेरे को एटेन्यूएटर रहमान साहब मुझे मालूम है क्या है, आपने पॉइंट आउट किया, थैंक यू सो मच, एंड प्लीज़ कीप दीज इंटेलिजेंट एंड फैंटास्टिक क्वेश्चंस गोइंग प्लीज़। जहाँ पे मैं, अगर आपको लग रहा है कि मैं गलती कर रहा हूँ, प्लीज़ नेल मी, क्योंकि बात यह है, नॉलेज जो है वो एक ऐसा समुंदर है जिसमें हम तो सब, मतलब मैं अपने लिए तो मानता हूँ कि एक बूंद भी नहीं है। सो जब आप ऐसे यू हैव दीज फैंटास्टिक क्वेश्चंस, बहुत ही वो it really gives me that oomph. Thank you. अच्छा, anyway, getting on with the next subject. अपना डीजल के बारे में बोला, my friends, बात ये है, ये जितने भी हम कॉज एंड इफेक्ट की बात करते हैं कि भाई इफेक्ट को हम, वी आर लुकिंग एट द इफेक्ट कि हमारा डीटीएफ क्लॉग हो रहा है, हमारे प्रॉब्लम्स आ रहे हैं, हम लोग जो उसका कॉज है, कॉज में बहुत ही 3 चीज़ें आप समझ लें बहुत इंपॉर्टेंट है, जिनमें से 2 हम देख सकते हैं, तीसरी हमारे बस की नहीं है। जो डीजल है उसके अंदर सीटेन होता है, ओके, एंड अ गुड डीजल इज अप्रॉक्सीमेटली बिटवीन 45 to 50 सीटेन। वो सीटेन नंबर मैं और आप नहीं नाप सकते, कोई हमारे पास टेस्टिंग टूल नहीं है। वो जो रिफाइनरीज वगैरह हैं या उनके जो लैब्स हैं जिसके जो टेस्ट हैं कई लाखों करोड़ों रुपए के हैं, वही बता सकते हैं कि जनाब इस डीजल में सीटेन वैल्यू क्या है। हम कोशिश अगर करें सीटेन एडिटिव को डालने की, तो नेट रिजल्ट ये आया है कि अगर आपका लेट्स से आपका सीटेन लेवल इज बिलो 40 और आप सीटेन बूस्टर भी डालते हैं जो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो भी इट इज़ नॉट गोइंग टू मेक अ डिफरेंस ऑफ मोर देन टोटल 3 to 5%, बस इतना तक ही मे बी यू कैन गेट इट। एंड द वर्स्ट पार्ट, जितना आप सीटेन ऐड करते रहोगे वो नंबर्स घटते हैं। सो इट्स लाइक प्रिंसिपल ऑफ मार्जिनल यूटिलिटी इकोनॉमिक्स में बोलते हैं कि जब आदमी को प्यास लगी होती है तो पहला ग्लास जब आप पानी पीते हो तो जो आपको सेटिस्फैक्शन मिलती है वो दूसरे तीसरे और एक लेवल के बाद आप ले ही नहीं सकते। वो सीटेन के साथ भी वही। सो दैट इज हाउ इट इज। जो दूसरा कंटामिनेंट है जिसमें आप और हम बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं वो ये है कि हमारे यहाँ पे डीजल में जब आप डीजल फिल्टर को निकालते हैं, व्हेन यू आर लुकिंग एट द प्राइमरी एंड द सेकेंडरी फिल्टर, जितने भी ये फिल्टर हैं, आप इनमें अगर आप देखते हो कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म, बैक्टीरियल, एल्गे, फंगाई, व्हाटएवर, आपको दिखता है कि स्लाइमी मतलब लेसी सा, तो आपको ये मालूम है कि ये इसके अंदर बैक्टीरियल या माइक्रो ऑर्गेनिज्म ग्रोथ है। इमीडिएटली हमें टैंक साफ करना है, वो मक आ गया है, टैंक साफ करना है, डीजल फिल्टर टू बी चेंज, नया डीजल डालना है, प्लेन एंड सिंपल। जो दूसरा हमारा अनदर थिंग विच इज
एक चीज़ है जो हम देख नहीं सकते, वो डीजल में मिलेगा ही और उससे हमारा छुटकारा नहीं हो सकता। वो है एस्फल्टीन। एस्फाल्ट वगैरह, वो बेसिकली आपके जो ये रोड बिल्डिंग में वो तार तूर में आते हैं, एस्फाल्ट बोलते हैं हम। एस्फल्टीन जो है बेसिकली एक माइक्रो क्रिस्टल्स है, ओके, माइक्रो क्रिस्टल्स हैं जो डीजल में हैं, थे और रहेंगे। क्रूड ऑयल में वो पार्ट एंड पार्सल है, उससे हम छुटकारा नहीं पा सकते। नाउ प्रॉब्लम क्या है कि ये एस्फल्टीन्स अब जो है बहुत ज़्यादा हमें तंग करने यूँ लग गए हैं कि जब ये सब्जेक्टिव होते हैं हाई प्रेशर में तो ये जो छोटे छोटे दाने हैं, जो माइक्रो पार्टिकल्स हैं, ये क्लम्प अप हो जाते हैं, ये यू नो दे बिकम मोटा, ये मोटे हो जाते हैं और ये जाके फिर आपके जाहिर सी बात है इंजेक्टरों को चोक करते हैं, क्लॉग करते हैं एंड यू कैन हैव परफॉर्मेंस इश्यूज, डेफिनेटली परफॉर्मेंस इश्यू रहेंगे। दूसरा जो है, ये जैसे जैसे टेम्परेचर बढ़ेगा फ्यूल का, ये उतनी ज़्यादा क्लॉगिंग करेंगे। तो मीन्स आपके ये दो चीज़ें हैं, हाई प्रेशर और फ्यूल टेम्परेचर जब बढ़ेगा। तो अब बात ये है, जो हमारे मॉडर्न डीजल इंजन है और ये जो मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, पहले क्या था कि प्रेशर इतने हाई नहीं थे, तो ये एस्फल्टीन वगैरह ने हमारे को कभी तंग नहीं किया, ना किसी ने इसके ऊपर तवज्जो दी। अब जो है इट हैज बिकम अ मेजर प्रॉब्लम, क्योंकि आपका जो प्रेशर है वो बढ़ते जा रहे हैं, राइट, फाइन मिस्ट ऑप्टिमम बर्निंग के लिए, लेकिन उसका नेट रिजल्ट क्या है? एस्फल्टीन। एस्फल्टीन को आप कैसे रोक सकते हो? वन ऑफ द प्राइमरी थिंग्स, आपने फ्यूल का टेम्परेचर बढ़ने नहीं देना है। हमारी गाड़ियों में फ्यूल कूलर हैं, कुछ लोग क्या करते हैं, फ्यूल कूलर लेट से अगर ख़राब हो गया तो उसको बाईपास करके वो फ्यूल कूलर के थ्रू की जगह वो डायरेक्टली रिटर्न भेज देते हैं। वो अगर आप कोई करता है तो रियली बैड। फ्यूल कूलर आपके ख़राब हैं, बिल्कुल चेंज करने हैं। हर गाड़ी में फ्यूल टेम्परेचर सेंसर होता है, ये मैंने अमटीन जगह पे देखा है कि फ्यूल टेम्परेचर सेंसर, जब फ्यूल टेम्परेचर हाई हो जाता है गाड़ी वो ECU बंद कर देता है। क्या वजह है? वजह ये है कि ECM ने आपके इंजन को प्रोटेक्ट करना है। जैसे ही वो देखेगा कि ओ माय गॉड फ्यूल टेम्परेचर जो है वो बढ़ गया है, आपकी गाड़ी की परफॉर्मेंस, गाड़ी बंद, रिस्ट्रिक्टेड। मेरे साथ भी ये केस हो चुके हैं। सो दिस हैपन्स। हाई फ्यूल प्रेशर्स में आपने 100% देखा होगा, जैसे ही फ्यूल रेल प्रेशर्स बिकम हाई, गाड़ी बंद, ये वजह है। और दूसरी एक और बात है कि जब हम वो बात ये है, और वो भाई साहब मदारी जी के लिए कि स्पेसिफिक ग्रेविटी और डेंसिटी ज़रा दोबारा पढ़ लेना, दे आर डिफरेंट। अच्छा, अब इसका हमारे लिए इफेक्ट क्या पड़ता है? इफेक्ट ये पड़ता है कि अगर हम ये चाहते हैं कि हमारे क्लाइंट के, देखो फ्यूल के बारे में ना आप ना मैं, हम कुछ नहीं कर सकते, वी कैन डू नथिंग। जो आ रहा है वो हमें झेलना पड़ेगा, लेकिन उसमें बेस्ट हम क्या कर सकते हैं कि हमारे लिए प्रॉब्लम ना हो और हमारा जो डायग्नोसिस है वो बिल्कुल एक्यूरेट रहे। अगर हमारे को ये चीज़ों के बारे में मालूम है कि भाई ये फ्यूल में ये 3 चीज़ें, C10 हम नाप नहीं सकते, एडिटिव डालेंगे, एक लेवल तक C10 बूस्टर काम करेगा, उसके बाद कोई फ़ायदा नहीं है, वेस्ट ऑफ मनी है एंड इनफैक्ट लॉस ऑफ परफॉर्मेंस और हो जाएगी। दूसरा, अगर हम देखते हैं ऑयल फिल्टर्स जो हैं, मतलब ये जो फ्यूल फिल्टर्स हैं, ये आपको दिख रहा है मक है, चेंज। तीसरा है आपका एस्फल्टीन बढ़ रहे हैं, आपको वो उसमें पता लग जाएगा जब आप फ्यूल फिल्टर निकालेंगे। तो आपको जब आप उस डीजल को थोड़ा टच करेंगे तो शायद आपको हाथ में अगर खुरदरापन जरा सा भी फील होता है, खुरदरापन हल्का सा, चेंज इट। क्योंकि माइक्रोस्कोप हमारे पास नहीं है, बट खुरदरापन वी कैन फील कि जैसे रेशा टाइप, वो छोटे छोटे टुकड़े शीशे के टाइप। बात यह है बहुत सारे मैन्युफैक्चरर ने
रेकमेंड किया है कि 5000 किलोमीटर पे आपके फ्यूल फिल्टर्स अब बदल जाने चाहिए। अनफॉर्चुनेटली जब आदमी गाड़ी बेचने जाता है, यही जो गाड़ी बेचने जाते हैं, कोई भी ब्रांड होगा, वो ये कस्टमर को बताने की कोशिश करते हैं कि साहब 15-15 हज़ार तक आपकी चलेगी। ये होने वाला नहीं है, खासकर विद द काइंड ऑफ डीजल्स हमारे पास है। सो हमारे लिए ये है कि अगर हमारा डायग्नोसिस एक्यूरेट रहेगा तो हम कस्टमर को बोल सकते हैं कि भैया अगर आपको परफॉर्मेंस चाहिए, आपको ये नहीं चाहिए कि आपका DPF जो है वो बार बार क्लॉग हो रहा है, उसकी फोर्स रीजनरेशन करनी है। अनदर थिंग माय फ्रेंड्स, फोर्स रीजनरेशन जो है वो इंजन के लिए बहुत डेट्रीमेंटल है। आप बात समझिए, रीजनरेशन क्या होती है? गाड़ी चल रही है, ऑटोमेटिक रीजन हो रहा है, गाड़ी चल रही है, स्ट्रेट वे चल रही है, एयर आ रही है, हर चीज जो है, लोड वैल्यू जो कैलकुलेटेड लोड वैल्यू कम है, एवरीथिंग इज देयर। उस टाइम रीजन होती है तो जो हीट बिल्डअप होती है वो इतनी ज़्यादा एग्जॉस्ट में डैमेजिंग नहीं है। डैमेजिंग क्यों नहीं है? क्योंकि अब एग्जॉस्ट से ही आपका टर्बो चलना है, एंड जो आपका डॉक है, डीजल ऑक्सीडाइजेशन चेम्बर जो है, DOC जो पहले लगा होता है, वन ऑफ द की एरियाज, अगर आपको बार बार रीजन करने की ज़रूरत पड़ रही है, वन ऑफ द की एरियाज है कि आप ये DOC को ज़रूर देखें, क्योंकि DOC का मेन रोल है कि उसको हीट जनरेट करानी है फॉर द रेस्ट ऑफ द DPF और SCR, या पहले SCR है फिर DPF है, डिपेंडिंग मैन्युफैक्चरर के ऊपर। और EGT सेंसर्स, एग्जॉस्ट गैस टेम्परेचर सेंसर्स के ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी है। फ्यूल टेम्परेचर के ऊपर आपने बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी है। फ्यूल कूलर्स के ऊपर आपने बहुत ज़्यादा तवज्जो देनी है, एंड दैट इज़ द ओनली वे फॉरवर्ड। सो कीप द गुड क्वेश्चंस कमिंग, एंड टिल वी मीट अगेन विद अ न्यू वीडियो, दिस इज अमित आहूजा साइनिंग ऑफ। अगली बार मैं आपका SCR पे लूँगा, और SCR का जो एक्वास्यूरिया है, उसको हमने कैसे चेक करना है यूजिंग अ रिफ्रैक्टोमीटर, बिकॉज दैट इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। SCR हम कैसे ले, स्टोर कैसे करें, कहाँ पे स्टोर्ड है, कैसे ले, एवरीथिंग वो अगले एपिसोड में विल डू इट, एंड देन विल कंक्लूड। उसके बाद तो एवरीबडी ऑन आवर ओन, जो हम कर सकते हैं बेस्ट, दैट इज इट। सो टेक केयर, चीयर्स, टिल वी मीट अगेन, बाय बाय।